हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं चला, मैं हूं संकेत। आज की वीडियो में स्नोरिंग यानी कि खराटे से रिलेटेड बात करने वाले हैं। क्या आपने कभी ट्रेन से सफ़र किया है? क्या रात में आपने कभी सफ़र किया है जब आपके अपोजिट सीट पे कोई आदमी ज़ोर ज़ोर से खराटे ले रहा हो? उस वक्त कैसा लगता है ये मैं ही समझ सकता हूँ और आप भी समझ सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम स्नोरिंग से रिलेटेड ही बात करने वाले हैं। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि स्नोरिंग किन कारणों की वजह से होती है, इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या है और इससे बचे तो बचे कैसे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट हो, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं आपकी मोबाइल की घंटी बजे और आप वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। एक कारण ये है कि जब हम सांस लेते हैं तो हमारे टिश्यू रिलैक्स होते हैं, जिससे हमारे जो एयरवेज है उसका पाथ नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से वाइब्रेशन जनरेट होता है। उस वाइब्रेशन की वजह से स्नोरिंग होती है। स्नोरिंग का साउंड डिपेंड करता है, यानी कि वॉल्यूम डिपेंड करता है कि हमारे नोज़, माउथ या थ्रोट में कितना एयर रिस्ट्रिक्टेड है। अगर एयर रिस्ट्रिक्टेड ज़्यादा होगा तो स्नोरिंग का साउंड ज़्यादा होगा, और एयर रिस्ट्रिक्टेड कम होगा तो स्नोरिंग का साउंड कम होगा। सर्दी खांसी में भी स्नोरिंग का साउंड बहुत हद तक बढ़ जाता है। जब आप सोते हो, अगर आप ओवरवेट हो, तो जब आप रिलैक्स करते हो बेड पे, तो आपकी जो नेक पे जो एक्सेस फैट है वो आपके एयरवेज को रिस्ट्रिक्ट करती है, जिसकी वजह से स्नोरिंग होता है। स्नोरिंग एक सिम्टम है स्लीप एपनिया का। ये तब होती है जब आप सो रहे हो और आपकी सांस रुक जाती है एक बार में 10 सेकंड से ज़्यादा। स्लीपिंग एपनिया आपको तब होती है जब आपका एयर फ्लो डिक्रीज हो जाता है 90% से ज़्यादा नॉर्मल के मुकाबले। ये एक सीरियस प्रॉब्लम है। अगर आप रेगुलर स्नोरिंग करते हो तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं कुछ कॉम्प्लिकेशन को एक्सपीरियंस करने के, जैसे कि दिन को नींद आना, कॉन्सेंट्रेट करने में डिफ़िकल्टी फेस करना, और आपकी एक्सीडेंट भी हो सकती है ड्राउजीनेस की वजह से। हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज और स्ट्रोक्स के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आपका स्नोरिंग का सवियर केस नहीं है तो अपने लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस करने से ये सही हो सकता है, जैसे कि बेड डेली सेम टाइम पे जाना, एक रूटीन बना लीजिए, उसे फॉलो कीजिए, टाइम एकदम सेम रखिए। बेड टाइम से पहले अल्कोहल नहीं लेना, बेड टाइम से पहले खाना नहीं खाना, और सोने से पहले नेज़ल स्ट्रिप लगाना। आज के वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा, शेयर कीजिए अपने दोस्त और फैमिली मेम्बर के साथ, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।